الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين صدق الله العظيم. یہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 23 اور 24 ہے. پہلے اس کا ترجمہ سنیں اور پھر اس کے بعد مختصر سی اس کی وضاحت سنیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ, ہم نے جو کچھ اپنے بندے پر اتارا ہے, مما نزلنا علی عبدنا, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مما نزلنا علی عبدنا, ہم نے جو کچھ اتارا ہے اپنے بندے پر, اگر تم کو اس میں شک ہے, لفظی ترجمہ ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ, اگر تم لوگوں کو اس میں شک ہے, مما نزلنا, جو کچھ ہم نے اتارا ہے, علی عبدنا, اپنے بندے پر, فأتوا, تو لے آؤ, بصورۃ من مثلی, اس جیسی ایک صورت, وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین, تمہیں اختیار ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا اپنے مددگاروں کو بھی بلا لو اگر تمہیں لگتا ہے کہ یہ کلام, یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ بندے کا کلام ہے, یہ نعوذ باللہ محمد کا اپنا کلام ہے, تو ظاہر سی بات ہے محمد عربی ہیں, تم بھی عربی ہو. اگر وہ یہ کلام بنا سکتے ہیں تو پھر اکارڈنگ ٹو یو, تمہارے مطابق تم بھی یہ کلام بنا سکتے ہو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی امی ہیں جن کا کوئی استاد نہیں تھا, جنہوں نے پڑھا لکھا نہیں تھا, تو تم لوگ تو پڑھے لکھے ہو, امی نہیں ہو. اگر وہ امی ہو کر ایسا زبردست کلام بنا سکتے ہیں تو تم پڑھے لکھے ہو کر اس جیسا کلام کیوں نہیں بنا سکتے؟ اچھا پھر انہوں نے تو یہ کلام بنایا اکیلے بغیر کسی کی مدد کے, اور تم اللہ کو چھوڑ کر جس کو چاہو بلا لو, ساری دنیا میں جتنے لوگ ہیں سب کو اکٹھا کر لو, معاہدہ کر لو, انٹرنیشنل کانفرنس کر لو, اور اس جیسا کلام, کلام نہیں اس جیسی ایک صورت, 114 صورتیں ہیں قرآن مجید میں, بعض صورتیں ڈھائی ڈھائی سپاری کی بھی ہیں, ڈیڑھ ڈیڑھ سپاری کی بھی ہیں, نہیں تم اس جیسی ایک صورت بنا لو, اتنا آتا اتنا جیسی, ان کن تم صادقین, اگر تم سچے ہو. آگے دیکھو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اور اگر تم یہ نہ کر سکو, وَلَن تَفْعَلُوا, اور تم یہ ہرگز نہیں کر سکو گے. اللہ تعالیٰ کا زبردست کلام, اللہ تعالیٰ نے پہلے کہا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اگر تم یہ نہ کر سکو, وَلَن تَفْعَلُوا, اور تم یہ ہرگز کر بھی نہیں سکو گے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي, تو اس آگ سے ڈرو, وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, اس آگ سے بچو جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں, اعدت للکافرین, تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے. یہ دو آیتیں ہیں, اس سے پہلی دو آیتوں میں توحید کا ذکر تھا, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ خاص خاص کام ایسے ذکر فرمائے, کچھ خاص خاص نعمتیں ایسی ذکر فرمائیں کہ وہ نعمتیں سوائے پروردگار کے کوئی اور نہیں دے سکتا, ان کاموں کو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور انجام نہیں دے سکتا, زمین کا بنانا, آسمان کا بنانا, بارشوں کا برسانا, اور اس پانی سے کھیتیوں کا نکالنا, خود انسان کو پیدا فرمانا, یہ وہ کام ہیں کہ پروردگار کے سوا مخلوق میں سے کوئی بھی نہیں کر سکتا, بلکہ مخلوق ساری کے سارے مل جائے تب بھی نہیں کر سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے خاص نعمتوں کا ذکر فرما کر توحید کا ذکر فرمایا ان دو آیتوں میں,
अब इन दो आयतों में उस ख़ास कलाम का ज़िक्र है जो अल्लाह ताला के सिवा कोई भी नहीं अदा कर सकता, कोई भी नहीं बना सकता। उसमें तौहीद का ज़िक्र था, इसमें नबूवत का ज़िक्र है। लिहाजा जो काम मैं नहीं कर सकता तुम नहीं कर, जो काम मैंने किया वो तुम नहीं कर सकते, ये तौहीद हो गई। और जो कलाम मोहम्मद लेकर के आए हैं वो कलाम तुम नहीं ला सकते, ये क्या हो गई, ये नबूवत हो गई। लिहाजा चारों आयतों में तौहीद और नबूवत का ज़िक्र है। पहले तो कुछ काम जिक्र फरमा दिए कि जिस तरह इन कामों को मेरे सिवा कोई नहीं कर सकता, उसी तरह से मेरे बंदे जो कलाम लेकर के आए हैं उस जैसा कलाम तुम में से कोई नहीं ला सकता। दोनों बातों की तरफ इशारा कर दिया। और फिर आगे ये भी फरमा दिया कि देखो अगर तुम्हें लगता है फिर भी तुम्हें शक है, फिर भी तुम्हें डाउट है कि नहीं हो सकता है मोहम्मद ने तन्हाइयों में बैठकर इस कलाम को बना लिया या पिछली किताबों को देखकर, कोई कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, महाज अल्लाह ऐसा तो है नहीं वैसे, लेकिन अकॉर्डिंग टू यू तुम्हारे मुताबिक ऐसा है कि मोहम्मद ने तौरात ज़बूर जो पढ़ नहीं सकता उसने पढ़ी है, जो पढ़ नहीं सकता, नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ नहीं सकते थे। आपको याद होगा, आपने सुना होगा, हज़रत जिब्राइल पहली वही लेकर के आए, फरमाया इकरा पढ़िए, तो आपने फरमाया मा आना बिकारी, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ। तो जो शख्स पढ़ा हुआ नहीं हो, जो पढ़ नहीं सकता, उन पर ये एतराज़ कि इन्होंने तौरात पढ़ी है, ज़बूर पढ़ी है, इंजील पढ़ी है, और ये कलाम कुरान मजीद जो है कुछ बातें अपनी तरफ से उसमें शामिल करके और कुछ बातें घटा के काट छाँट करके कुरान मजीद तैयार कर दिया। तो जो पढ़ा हुआ नहीं है उसने पढ़कर अकेले बग़ैर किसी की मदद के ये कलाम तैयार कर दिया। तो तुम अल्लाह के अलावा किसी को भी बुला लो, जिसको तुम समझते हो, तुम अपने माबूदों को बुला लो, अपने खुदाओं को बुला लो, अपने जैसे इंसानों को बुला लो, अरबों को बुला लो, बल्कि अजमियों को बुला लो, मर्दों को बुला लो, औरतों को बुला लो, जिन्नात को भी बुला लो, फरिश्तों को भी उतार लो, सबको साथ में ले लो और बैनुल अक़वामी सतह पर इंटरनेशनल लेवल पर एक बड़ी कॉन्फ्रेंस कर लो और फिक्र करो, मशवरा करो, भाई क्या करें, भाई क्या करें। मशवरे से याद आया, खैर मशवरा तो एक अच्छा काम है, अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया वशाविरहुम, मशवरा किया करो। लेकिन आज हमें मशवरे का हैज़ा हो चुका है। एक बुज़ुर्ग कहते हैं कि बाज़ लोगों को तो ऐसा लगता है जैसे मशवरे का हैज़ा हो गया है, वो बात दूसरी जगह चली जाएगी। मशवरा एक बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन हद से ज़्यादा किसी भी काम को करोगे तो फ़ायदे के बजाय नुकसान उठाना शुरू कर दोगे। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया सबको जमा करके मशवरा कर लो और आपस में एक दूसरे के साथ बातचीत कर लो और इस जैसा एक कलाम एक सूरत बना दो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। फिर अगली आयत में खुद ही अल्लाह ताला ने फरमा दिया अगर तुम ना बना सको, सब मिलकर भी, सारी दुनिया के जितने मखलूक़ात हैं सारे मिलकर भी ना बना सको, फिर फरमा दिया नहीं बना सकोगे, तुम्हारी मजाल नहीं है कि तुम बना सको, तुम्हारी हैसियत नहीं। और यह चैलेंज आज भी है, क्या ज़बरदस्त कलाम है जो पत्थर के इंसान, पत्थर के ज़माने के इंसानों को भी मुतमईन करता था और आज जदीद मशीनों के ज़माने के इंसानों को भी मुतमईन कर देता है। आज तो साइंस का दौर है, तरक्की का दौर है, ईजादात का दौर है, बड़े बड़े इंसानों ने कमाल कर दिए और बड़ी बड़ी ईजादात कर दी। तो पत्थरों के ज़माने के इंसानों को तो तुम कह सकते हो वसाइल नहीं थे, हालात नहीं थे, टेक्नोलॉजी नहीं थी, तरक्की नहीं थी, साइंसी उलूम नहीं थे, आज तो ये सब कुछ मौजूद है, तो फिर भी क्यों इस जैसा कलाम बनाने से ये लोग कासिर हैं? बताओ इतना कुछ होने के बावजूद इनकी अकल पर कैसे पत्थर पड़े हुए हैं? हार चुके हैं, गिव अप कर चुके हैं, मान चुके हैं अपनी कि भाई हम नहीं कर सकते, उसके बावजूद ईमान नहीं लाते। हालांकि अल्लाह ताला कह रहा है तुम्हारी मजाल नहीं है कि तुम इस जैसा कलाम बना करके ले आओ, तो जब नहीं ला सकते तो उस आग से बचो जिस आग के अंदर पत्थरों को और इंसानों को डाला जाएगा। पत्थर जानते कौन से डाले जाएंगे जहन्नम के अंदर? आप लोगों के जहन में इश्काल आएगा, पत्थर कौन से पत्थर है जिनको डाला जाएगा? उन पत्थरों को डाला जाएगा जिनको तराश कर बुत बनाया जाता है और खुदा की जगह उनकी इबादत की जाती है, उनको डाला जाएगा। यानी कि एक काफिर को लाया जाएगा और उसके सामने उस बुत को लाया जाएगा जिस बुत की उसने सारी ज़िंदगी पूजा परस्तिश की होगी, और उस बुत को उसके सामने जहन्नम में डाला जाएगा मुँह के बल के, देख ले जिसको तू निजात दहिंदा समझता था आज वो खुद अपनी हिफाजत नहीं कर सका। उनके खुदाओं को भी आज़ाब दिया जाएगा। अब कोई ये ना कहे कि ईसा अलैहिस्सलाम को भी तो खुदा बना रखा है तो पैगंबर को कैसे? तो भाई बात यह है कि पैगंबर ने थोड़ी कहा था कि मुझे खुदा बनाओ, उन्होंने थोड़ी कहा था कि मेरी इबादत कर लेना, बल्कि उन्होंने मना किया था कि मेरी इबादत ना करना। उन पत्थरों को जिनको तराश तराश कर जिसकी इबादत वो करते हैं उनको डाला जाएगा, फिर पीछे इनको डाला जाएगा। तो आग में
इंसानों को और पत्थरों को डाला जाएगा, वो इद्दत लिल काफिरीन, तैयार की गई है कुफार के लिए। इंशाल्लाह इस आगे की बात कलर्स की जाएगी।